इंडिया 24 न्यूज एक्सप्रेस मराठी आपली बातमी आपला विश्वास आपला आवाज बातमी आहे ठाण्याहून दिनांक नऊ मार्च 2025 रोजी झायन फाउंडेशन ठाणे येथील द ठाणे क्लब अडारा बँकवेट येथे भव्य उद्घाटन सोहळा संपन्न झाला झायन फाउंडेशन हे मुख्यतः ज्येष्ठ नागरिक आणि समाजातील वंचित मुलांना आधार देण्यासाठी काम करणार आहे या फाउंडेशनची स्थापना श्री सी पी जॉर्ज यांनी केली असून तसेच ऍडव्होकेट श्री अजय जाधव आणि श्री जोसेफ जोस हे संस्थापक विश्वस्त म्हणून काम पाहत आहेत या जायन फाउंडेशनचे उद्घाटन श्री जयेश जोशी सदस्य हिंदी साहित्य अकादमी महाराष्ट्र राज्य सरकार तसेच सौ प्रीती राणे प्राध्यापक आत्मन अकादमी ठाणे यांच्या हस्ते दीप प्रज्वलन करून कार्यक्रमाची सुरुवात करण्यात तसेच फाउंडेशनचे वरिष्ठ पदाधिकारी आणि इतर संस्थापकीय सदस्य डॉक्टर सोनाली जाधव सौ लुसी कॉद्रोस सौ वंदना कपाडिया सौ संगीता जॉर्ज सौ शर्मी राज श्री हरमिंदर सिंग किर यांनी सामूहिक शपथ घेण्यात आली तसेच या उद्घाटन प्रसंगी समाजातील वेल वेगवेगळ्या क्षेत्रातील नामवंत मान्यवर उपस्थित होते आणि काही मान्यवरांनी संस्थेला पुढील वाटचालीसाठी शुभेच्छा दिल्या पाहूया सविस्तर झायन फाउंडेशनच्या उद्घाटन प्रसंगी आलेले प्रमुख अतिथी श्री जयेश जोशी आणि इतर पाहुणे आणि फाउंडेशनचे पदाधिकारी या प्रसंगी काय म्हणाले तसेच या कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन सौ शरिनी राज यांनी केले आहे या बातमीचा आढावा घेतला आहे आमचे विशेष प्रतिनिधी गोपाळ आचरेकर यांनी पाहुयात नमस्ते सब लोगों को जियन फाउंडेशन के सारे ट्रस्टीगण और मेम्बरों को मैं दिल से धन्यवाद देता हूं कि आज मुझे उन्होंने विशेष आमद दिया है मैं बहुत भाग्यशाली हूं कि मुझे सेवा कर साथ जोड़ने के लिए मैं ये बोल देता हूं कि जब तक मैं जिंदा हूँ तब तक इस संस्था से जुड़ा रहूँगा इस संस्था का मुख्य मकसद है कि सीनियर सिटीज़न और जो बच्चे हैं उनके लिए कुछ समाज में करना जीवन का मुख्य मतलब है समाज को तारना या तो कुछ कम लेवल पे ले जाना तो ये ईश्वरीय काम ही ये कर रहे हैं और मैं ये चाहता हूँ कि तन मन धन से लोग यहाँ जुड़े और इस सेवा कार्य में सहभागी बने क्योंकि सच्ची सेवा ईश्वर का पूजा तो सब करते है पर लोगों की जरूरत में उनकी सेवा करना ही सबसे बड़ी अच्छी ईश्वर पूजा होती है मानव सेवा तो इस कार्य से मैं जुड़ चुका हूँ और मैं जी फाउंडेशन को दिल से कोपरेटिव बोलता हूं हूँ धन्यवाद करता हूँ बहुत आगे बढ़े इनका नाम जो है इंडिया से लेके ले वर्ल्ड लेवल तक जाए ऐसी दिल से शुभकामनाएं जय हिंद जय महाराष्ट्र To be amongst so much inspired and I like the word fearless here because each one of us is fearless. And when I was just hearing everybody speaking and the introductions, truly, indeed, fearless. Uh, it's an honor to be a part of this program and amongst lovely people. One more thing which really uh, struck me was when uh, Sir said that each one of us has it in ourselves to serve. So each one of us is a silent worker, and yes, indeed we are. So uh first congratulations. Sir. I've known uh, keanu's mom and dad. I always call them as I never call them as Mr. George. So i know him as keanu That's my little one there. He's grown up from to be a very big boy. I'm super proud of him. So uh, uh first congratulations to the foundation and uh, thank you, sir, for such a lovely gesture and uh, inviting me to. Uh, it is indeed uh, such a wonderful initiative to help and serve people and such a wonderful you know thought that we can give our best to the students through admin uh, which we started 15 years uh, ago for children with diverse needs that's what we are doing completely selfless work service to whatever way whatever we can do the best for our students and leading a way for them to be good human beings uh, that's what we have started, and I think so. Uh, this is in alignment with what the Young Foundation wants to do. Take, uh, take in, uh, the biggest initiative to give a dignified life for all our students, for all the senior citizens, and uh, all of us here have the power and the strength to do it. So let's each one of us hold our hands together and take this initiative in all ways possible. I'm not going to take more time here because I'm not. Again, I'm not a speech person. Though I'm a principal, and you know, said you will be giving speeches. You're so used to it. And then, yes, I'm used to it, but not as much. So uh, we are more of the workers. Uh, for us, action is very important because there's lots of things we can do. But what is more important? Important is executing them and seeing to it that everyone gets the best of all the services. So, once again, thank you, congratulations to you, sir. Uh, we, we as uh, we will be surely working with you in case of awareness. Yes, awareness is very important. It is very important because the more we we'll are able to connect and join the dots, and join the dots, connecting and solving, that is going to be the best what we can give to all our people all around us. So, thank you very much. Congratulations, sir and uh, all the best to Thank Thank you Thank you, so So much. for those inspiring words. So, once again, खास जरूरत होती है उनके लिए हमारा ये फाउंडेशन हमने खुला हुआ और आज इसका इनोग्रेशन हुआ है और इसके लिए जयेश भाई जोशी ने आकर जो हमें हौसला दिया है उसके हम बहुत शुक्रगुजार हैं और हम यही देखेंगे कि यहाँ पर हमारे समाज में कोई भी वंचित ना रहे और हर को प्रोत्साहन मिले अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए यही हमारा प्रयास रहेगा और हम ये करते रहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे इनिनेशन में आने के लिए खास करके हमारे मुख्य अतिथि थी जयशभ जोशी प्रति रानी मैडम स्नेहाला के अध्यक्ष हमारे अली ग मैडम ये हमारे लिए बहुत बहुत बड़ा दिन बहुत बहुत, बहुत शुभ दिन है जो हमारे के दिन में आप सब उपस्थित रहे ये फाउंडेशन जो है जो ज्येष्ठ नागरिक के लिए और जो दिव्यांग बच्चों के लिए बिछे के लिए जो हमारे समाज के जो वंचित दुर्बल दुर्बल घटक से हैं उनके लिए जो है निस्वार्थ सेवा हमारा जो सेवा बेसिकली रहेगा निस्वार निस्वार्थ सेवा है और हम सब मैनेजिंग कमेटी जो ट्रस्टीज़ है जो सदस्य है जिन्होंने जो जायन फाउंडेशन से जुड़े हैं उनको सबसे सबका एक ही है कि हम निस्वार्थ सेवा करने के लिए आज से तैयार हैं सक्षम हैं और हमारा हमारे सब जो समाज के जो भाई बहन हैं उनसे भी निवेदन है कि इस कार्य इस सेवा में हमारे साथ जुड़े और योगदान करें और इसको आगे बढ़ाएं। जय हिंद जय भारत, नमस्कार आज अपने जीराम फाउंडेशन सा विशेष अतिथि जे आए हैं जयेश जोशी साहब यानी वेड़ काड़ून हाँ कार्यक्रमा शुभेच्छा दिल्ली है या कार्यक्रमामध्ये विशेषतः पुढाकार घेणारे सी पी जॉर्ज आणि ॲडव्होकेट अजय जाधव ही ह्या लोकांच्या मनामध्ये एक अवयची भावना हे लोक वंचित झालेले आहेत की ज्या लोकांना न्याय पाहिजे ज्या लोकांना खरोखर ट्रीटमेंटची गरज आहे आणि सरकार दरबारी आपले मुद्दे कसे मांडू शकतात हे फार डेडिकेटेड लोक आहेत आणि मला यांच्याकडून हीच अपेक्षा आहे की खरोखर आपली सेवा प्रत्येकापर्यंत पोचली पाहिजे आणि त्याच्यासाठी जयेश जोशी साहेबांची आपण प्रत्येकाने मदत घेतली पाहिजे आणि ही जी आपली संस्था आहे ही खरोखर योग्य व्यक्तीपर्यंत न्याय देणारी संस्था असली पाहिजे आणि आपल्या घटनेमध्ये असलेले जे तत्व आहेत त्या तत्वांच्याच आधारे ही संस्था स्थापन केलेली असल्यामुळे मी पुन्हा एकदा हे जे पदाधिकारी सर्वांचे आभार मानतो आणि जे प्रमुख अतिथी आज आलेले आहेत त्यांनी फार उत्कृष्ट भाषण केलेलं आहे त्यांनी फार साध्या शब्दामध्ये आपल्याला सांगितलेलं आहे की जैन या शब्दाचा धार्मिक अर्थ काय आहे आणि तो मानवतेसाठी किती युजफुल आहे मी पुन्हा एकदा यांचे आभार मानतो आणि मला दोन मिनटं बोलण्याची संधी दिल्याबद्दल सर्वांचे आभार मानतो जय हिंद